Very recently, with the creation of UT, the ministry observed that there is a need for this Trans-Himalayan region. So they created a new regional center, and since December 2019, we are here and operational. So it's a new entity in the newly created Ladakh UT. Next, please. Actually, we have only three objectives. First is to undertake in-depth research, development studies, to address the environmental problems and provide the solutions to the problem. Identify and strengthen the local knowledge of the environment, because we believe that indigenous and traditional knowledge is a great treasure of restored from it should be restored from our ancestral as an ancestral heritage. So we look towards that, how to strengthen research using this traditional knowledge and indigenous wisdom. And third is evolve and demonstrate suitable technological package and delivery system. So with for every problem there is a solution, and we want to see that how to, it can be modeled that in a proper way that it is acceptable to the societies. Next, please. To just highlight you few activities we have conducted at Ladakh Regional Center. And this map, largely this is done by Ms. Sonam Churul, our field coordinator, who works with this communities and societies. You see that the upper three, four slides, which depicts the various cotton bags and masks, and all these are here demonstrated only. We have taken samples from these trainings. The first training was done with during the pandemic, when one women's self-help group approached us that we are stuck with our activities. So it was just to initiate with a women's self-help group, those prepared, and with the tailoring operations, it was in a participatory mode. Women's self-help group, Marsh counselors, counselor of Marsh Lang and GB Pant Institute. So we were able to give them training and connected with the market. So they were first time introduced to the tailoring operations. Later on, we conducted a Markha trek. Rigzil Lachik is here with all women. What is the exactly the full name? The Light Association. Huh. She's here with her group, Antua and GB Pant Institute. We all came together and we did a Markha trek, solid waste management. हमारे आसपास भी बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो बहुत मेहनत करते हैं. आप में से अधिकतर कंट्रीब्यूटर्स अचीवर्स हैं, जिन्होंने कुछ अचीव कर लिया है, और दोज हु आर कंट्रीब्यूटिंग स्टिल टू द सोसाइटी. बट स्टिल फ्रॉम आवर सराउंडिंग देयर आर मैनी पीपल दोज वी समटाइम्स ओवरलुक. हमको लगता है कि नहीं यार ये तो रूटीन का काम है. सो दैट्स व्हाट मैं आज एक आपके हाथों एक ऑनर करवाना चाहता हूँ, एक लेडी को जिसने सिर्फ 10th पास किया है, और बिकॉज ऑफ हर कंडीशंस जो वो है, शी केम from Kargil to this place, और वो अपने बच्चों को पढ़ा रही हैं. और इस जो आप पूरी बिल्डिंग देख रही हैं, इसकी सारी मेहनत वही करती हैं, इसकी स्वीपिंग से लेके क्लेरिकल से. शी इज़ नॉट ए क्लेरिकल वो एम्प्लॉय, बट स्टिल शी डज ए क्लेरिकल जॉब. और मे आई हैव ए ऑनर टू प्रजेंट यू मिसेस फातिमा. क्या आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, उसको आगे रास्ता दिखाने के लिए हम लोग यहीं पे हैं. इवन यहाँ ले में भी नहीं है, पूरे दुनिया में या पूरे हिंदुस्तान में हम महिला नारी शक्ति जो हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दे रखा है, उसको आगे बढ़ना है. इवन जो आज के डेट में मतलब महिलाएं ज़्यादा टॉलरेबल होते हैं और ज़्यादा काम को संभालते हैं जेंट्स के कंपेयर टू जेंट्स. आजकल जो मैं यहाँ पे 10 या 20 साल से मैं जेंट्स पे कमांड कर रही हूँ, और इवन मैंने लेहड़ी महिला बटालियन में मैंने कमांड किया, तो उसमें ये हमें अंतर मालूम हुआ है. जो लड़कियाँ होते हैं टॉलरेबल और मैनेजेबल होते हैं. हम लोग यहीं पे हैं. इवन यहाँ ले में भी नहीं है, पूरे दुनिया में या पूरे हिंदुस्तान में हम
महिला नारी शक्ति जो हमें कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया ने दे रखा है उसको आगे बढ़ना है। महिला बटालियन में मैंने कमांड किया तो उसमें ये हमें अंतर मालूम हुआ है, मतलब हाई लेवल पे हो या लो लेवल पे हो, चाहे ऑफिसर हो चाहे एनजीओस हो, तो उनमें से ज्यादातर जो आजकल जो हमें देखने में या महसूस हुआ है कि वुमेन्स डे मतंग समय जगतंग ज्यादा दिन हो मतंग पोमोगुन तेने इका चम शिगत कन गुन इंस्पायर छचेस क्यांग दो शिगत पसंग अजे की कन नंगताय समा संग लता अजे लंडो लुखरंग काओ सोदे चने नो मतंग पोमोगुन लशकेत पा रुस पा संग तक से दुलचेस ला पद्मश्री पद्मभूषण का लदख सुख चलक मतलब यु छून जी ना इजुक छकलेस गुला रिकॉग्नाइज जाते थपचस पोंगतांग छमे पेसपस पा चंजि गिनो आ स्कोत पसंग मजा छमे छना अचिनले रंग मजा छमे रोल मॉडल जिगिन तरुंग छिनचार ला डॉक्टर लंडोल तरुंग चिकपो मेन पास चुंग इशु सुमचु बिंगजे लंगतांग छमे छकना रेवा जादले सम शिकी का गता प्रोफेशन देमो देमो अलग अलग यत के ता चिक चिक अदिसन अमुला सिक्स इका इन रोल मॉडल चिक चिक का ननो खोंग चंग अबा मे मता सिटीजन ता सेर थुरमंग नंग इजुक सालकन मे के खोन स्ट्रगल मंग पो जाते स्कुरबु चन जगह छुन जिग ना इनते तने रंग ना राय का स्पोस्पा यार गैस रंग ना राय का कॉन्फिडेंस रंग ना राय का लास्ट पे का फोकस रंग ना राय का इच्छे जुतकान बे इस पेरा सुम्बो यो ते तेने गता इका लेपते नो तेना सोला अचे लेंग गोमा डॉक्टर जात का मतलब फैमिली जुक मेत क्या गाइड मांग पाँ जात कान जी मेत क्या तेनांग नांग अचे ले रहा इन्ना पेरा सुम्बे का रख लसते रंग ना राय का कॉन्फिडेंस रंग ना राय का फोकस रंग ना राय ट्रेन समकान ने इच्छा युतकान बे जासते दिन गतांग समे प्याय खोंगुन रोल मॉडल ले सुलाई नोगा शिकत पासा इका चाम शिक्षक ला जात कान जोचो गुनांगे तेना जुचे रख पेरासुम चिकपतंग रंग ना राय का इच्छेस कॉन्फिडेंस मा पोमो जिगिन हाला पोमो पोमो नो मास्ते और स्मार्ट चुनाव दे में थोड़ा मिलू चीज ना तक चिचोक छून जी ना इनो रंग ना राय का भरोसा जा चीज ते ने चीज चकल छला शिक ज्यादा ते का फोकस ले यहाँ यू चूज यहाँ यू चाह थो यहाँ मफंगा फोकस जा चीज सुम्पा ते ने चितों शिक राय फिर ता जोस्ते जन्मा तान समकने ते इच्छा यों गोशेस पो समा संखर्चन निनो इना सुमके का डूल ना तेने रोल मॉडल गुशेस पो गतां समे ना ते इजुक नुस्पा यो तेनो सिर्फ रख लास्ते नो नेजा समे ते कजुक शे खुरत कजुक शे चुन सम ये पोमो गुन रोल मॉडल चोसना चीज समे ना गता बराबर जिक जात गोशेस खर्चन दुगा मास्ते बांगता लश्को दांग मश्को चिक मास्ते इजुक रंग ना रा लो कॉन्फिडेंस मंबोर चिक चीजिक छकला शिक्षा नंग रंग ना रहा कॉन्फिडेंस अच्छे खर्चा दुख। हम आज औरतों का दिन मना रहे हैं, ना सिर्फ ये इसके लिए, ये औरतों को के लिए ही नहीं, आने वाले बच्चों के लिए, आपके लिए बहुत अभी डिस्कस करने की बातें हैं। और साथ ही साथ में जो हमारे अनपढ़ जो औरतें या लड़कियां हैं जो भी होगा उनको आगे बढ़ाने के हमें वो तो ये हमारा एम होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। और जो जो मुश्किलात होगा जहाँ पे होगा उसके बारे में डिस्कस कीजिए, क्योंकि आप लेक्चरबाजी शोर करके स्लोगन लगा के ऐसा, ये मेरे ख़्याल में वो सोल्यूशन नहीं है। हमें खुद सोचना है, हमें अपनी फ्राइज को, ये जो हमारी फ्राइज है और जो हमारी वो क्या कह रही हूँ ज़िम्मेदारियाँ हैं, हमें उसको समझना है, अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट करना है कि हमें क्या करना चाहिए, क्या कहाँ पे कमियाँ हैं। और साथ ही साथ में ये भी सोचिए अगर कमियाँ हैं तो क्यों हैं, और इन चीज़ों को टटोल के आपने देखना है वो उसकी वजह से। तो हमें, मैं सोचती हूँ सबसे ज़रूरी है जो अभी इन्होंने कहा कि हमें इस तरह से जैसे डॉक्टर साहब ने कहा अभी डॉक्टर मसालकर के बारे में, कितनी अच्छी बड़ी स्टोरी है, जिनके पास कुछ नहीं था, ज़रूरी नहीं होता पैसा होगा, उसमें आपकी सोच में बदलाव होनी चाहिए, नज़रिया में बदलाव ही होना चाहिए। ऐसा नहीं आता है ज़िंदगी में, आप अपने घर में आपकी जहाँ पे होगा, और मैं इस पर बहुत स्ट्रेस करती हूँ कि आपकी ग्रूमिंग बहुत अच्छा होना चाहिए, द बेसिक एजुकेशन अमंग चिल्ड्रन नंबर वन। नंबर सेकेंड,
जो पेरेंटिंग बहुत ज़रूरी है, जिसको हम नेगलेक्ट कर रहे हैं। आज एडवांस हो गए हैं, पेरेंट्स ऑफिस में बिजी रहते हैं, देयर इज़ नो बॉडी टू लुक आफ्टर देम। अब ज़रूरत इस बात की है, पहले हमारा जॉइंट फैमिली हुआ करता था, माँ बाप अगर घर में नहीं हो तो दादा दादी देखते थे। अब देखिए, वो स्टोरी सुनाते थे, उनको जगह दिखाते थे, घुमाते थे, सब कुछ अपने एक्सपीरियंस बताते थे, वो इम्पोर्टेंट है। इंसान ऐसे नहीं बनता है, डिग्री इज़ नॉट एनफ, मगर आपको एक्सपीरियंस भी साथ में होना चाहिए। जब तक आप पे नहीं गुजरा, कभी आपको दर्द नहीं होगा। इसीलिए पहले, सबसे पहले इंसान में एहसास होनी चाहिए, मुझे क्या करना है, कहाँ पे मुझे क्या मुश्किलत का सामना पड़ा, वही दूसरे को भी हो सकता है, उसको सोल्यूशन को ढूंढने की कोशिश करिए। आज यहाँ इंस्पायरिंग वो थे, छोरल आई नो वेरी वेल, शी हैज़ डन सो मच, कंट्रीब्यूटेड टू द सोसाइटी, शी हैज़ एम्प्लॉयड मेनी लेडीज़। अब वही, उन्हीं को उन्होंने जॉब दिया है, इसी तरह से हमें ले जाना। आपको यहाँ बड़ी चीज़ नहीं कर रहे हो, ज़िंदगी बहुत छोटी है, आपको देना ही देना, लेने से ज़्यादा पैसा नहीं कर सकता कुछ भी। इंसान को बनाना है, अगर आपको बच्चे ग्रूमिंग होगा, एक अच्छा इंसान हो, 10 लोगों को बना सकते हैं। जब तक कि पेरेंट्स अपने बच्चों को अच्छी तरह से, आजकल प्रॉब्लम जितने भी हैं, लैक ऑफ ग्रूमिंग इन द सोसाइटी, देट इज़ मेरे ख्याल में आप लोग सभी रियलाइज़ करते होंगे, बहुत ज़रूरी है। ये नहीं है कि आपको खाने पीने के लिए जो डिमांड हो फुलफ़िल करें, वो इम्पोर्टेंट नहीं है। जो ज़रूरत है आपको देना, नीड बेस्ड देना बच्चों को, बच्चों को स्पॉयल करने की टेंडेंसी है। आज मोबाइल आया, बच्चों को, माँ बाप को कहीं जाना होता, उनको थमा देते हैं, बच्चों को बहला के खुद कहीं और चले जाते हैं। खाना खाते खाते भी वो कुछ दिखाते हैं, कार्टून वगैरह, दिस नॉट सोल्यूशन। प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस, हम लोग सभी, हमारे पास ज़मीन वाले हैं, खेती बाड़ी करने, उनको लीजिए, खेती में लगाओ, देखो वो माँ बाप कैसे काम करते हैं, हम कैसे पैसे कमाते हैं, उन चीज़ों को देखना चाहिए। हमारी इनकम कितनी है, द चिल्ड्रन शुड रियलाइज, वो रियलाइजेशन नहीं हो तो कभी नहीं होगा, बच्चे स्पॉइल हो जाते। सो अभी लद्दाख में एज अ यूनिक बायोडाइवर्सिटी, एज अ कोल्ड डेजर्ट, वी हैज लॉट्स ऑफ चैलेंजेस। फर्स्ट ऑफ ऑल द लैक ऑफ ग्रीन कवर, राइट, एंड द इंक्रीजिंग एयर पोल्यूशन, इंक्रीजिंग वाटर पोल्यूशन, इंक्रीजिंग सॉइल पोल्यूशन, दीज आर द चैलेंजेस वी आर फेसिंग राइट नाउ। सो द इम्पैक्ट ऑफ दीज चैलेंजेस इज स्पेसिफिकली एंड मोर डेंजरसली ऑन आर यूनिक बायोडाइवर्सिटी, right, because of our fragile ecosystem. So biodiversity unique होने की वजह से यहाँ पे काफ़ी endemic unique species है, जैसे कि आपका snow leopard है, yak है, आपका brown bear है, they are you know on the merge of endangered or on the merge of extinctions, ठीक है। So this generation, the 80s and 90s born generation, we are seeing, I mean we are observing, we are living in the transition period, ठीक है, we have lived the friendly sustainable way of living and we are changing our lifestyle to the unsustainable living style. देखो, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं देती हूँ, एग्ज़ाम्पल देती हूँ, वेन आई वॉज अ चाइल्ड और वॉज अ स्कूल किड, आई यूज़ टू यूज़ द ड्राई टॉयलेट्स, यू नो द सॉइल्ड टॉयलेट, नाउ आई यूज़ द वाटर वन। तो इससे आई माई सेल्फ एज अ सिंगल पर्सन इज इम्पैक्टिंग आर इकोसिस्टम। तो सोचो, इतना हम लाइफ स्टाइल को एक फ्रेंडली वे से अनफ्रेंडली वे तक इतने सारे लोग चेंज कर रहे हैं, तो एक इंसान कितना इम्पैक्ट कर रहा है और सारा एक कम्यूनिटी कितना इस यूनिक इकोसिस्टम पे इम्पैक्ट कर रहा है। अब ये Sagamore being an alternative school, there are many things that doesn't happen in the normal schools, which we have the privilege to do because we do not have a curriculum or we do not have a specific schedule, right? So we first thing, in terms of learning, we focus on contextual learning. Halale, contextual learning is na yeja mangpo agyusi no ngatang plain area na curriculum jig design choste na talk nete khurte onse na ladak se na khurte na wo implement chano halale.
का वो खेते ना ठुकुन लाइज क्लूलेस छोड़ पहला ट्रेन मैकडोनल्ड्स पेस्ट्रीज ता पिज्जा झटका निस्क्या लक्ष देन ठुकुन लाला का वो खेते ना ठुकुन ला माने हाँ गोमा ता खो ना कॉन्टेंट को हा गुआ मेरु हाला ले प्रोसेस ता चर्चेस पोस्ती है इस पे देखे नौ पहा ला गोमा हा गो गोस पा हा खोरंग गुआ मेरु गया ले ते कारण मा ठुकुन गवर्नमेंट स्कूल ना उस पा खोने इन्ना जुगांग ऑलरेडी गैप हो इजन मंग पो यों दुपा टेन स्टैंडर्ड ठुकु जिगे गैप हो fifth standard it hugu ne level bane yo ame rubya le nya because they have the understanding and I used to get mocked by elder people in our house like why are you talking these kind of things to small kids you know why are you spoiling their mind by talking these things in front of them and I used to hear from here listen from here and throw away from here sorry and I'm thankful for that because right now my daughters are 11 and 10 years old and they are like okay for them it's like when somebody has a period or something it's like ah yeah it's normal you know they don't feel oh mama they have a period or oh mama this is a sanitary pad or something like that no they don't feel like that for them it's normal now impossible kuch nahi hai nothing is impossible to a willing heart agar hamare where there is a will there is a way bolte na wo bhi hai क्योंकि मैं क्या करती थी सबसे पहले सेम्पैथी तो सब में होते हैं अगर मैं सोचूंगी कोई यहाँ पे कोई दयालु हो बिचारी वो बोलना आसान है लेकिन उसकी जगह पे जाके सोचना वो बहुत बड़ी बात है एम्पैथी लोगों में एम्पैथी नहीं आता है लैक ऑफ एम्पैथी वी कांट रीच एवरी एनीवेयर तो एम्पैथी के कारण एम्पैथी नहीं है लोगों में जो हाथ खड़ा करते हैं उनमें एम्पैथी नहीं है अगर कोई बेचारा अगर स्टूडेंट नहीं कर पा रहे तो व्हाई नॉट शी कैन वही है ना इफ आई कैन नॉट लर्न द वे यू टीच कैन यू टीच मी द वे आई लर्न अब टीचर को खुद वो होना चाहिए ना उसमें टीचर को अपने आप में चेंजेस लाना है वो अगर वुमेन फर्स्ट द मेन इम्पॉर्टेंट थिंग इज द एंटरप्रेन्योर शुड बी इनोवेटिव सो व्हेन वी टॉक अबाउट द इनोवेटिव द प्रोडक्ट दे प्रोड्यूस और द सर्विसेज दे प्रोवाइडेड शुड बी इनोवेटिव सो In innovative, sometimes when I did my research in the Gujarat, वो लोग क्या करते हैं कि वो लोग bricolage and innovative वो use करते हैं. Did anyone heard about the bricolage word? So bricolage basically means jugaad. When you just type my name on the Google site, then you got my published paper there on bricolage. So what the women entrepreneur from Gujarat use, they use the bricolage and innovative.